आज हमारे पास सैमसंग का एक A21s मॉडल आया है। इसके अंदर प्रॉब्लम है कि इसमें माइक काम कर रहा है, रिंगर काम कर रहा है, बट स्पीकर काम नहीं कर रहा, जिससे बात होती है लाउड स्पीकर पे करके बात करना पड़ता है। तो इस कंडीशन में इसको कैसे रिपेयर करना है, वो सारी चीज़ें आप इस वीडियो में जानेंगे, समझेंगे। नमस्कार दोस्तों, शिव इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस मदरबोर्ड पर हमने पहले इसमें माइक काम नहीं कर रहा था, तो उस कंडीशन में इसका पावर चेंज किया तो माइक तो इसका वर्किंग में आ गया, बट स्पीकर अभी भी काम नहीं कर रहा है। जो स्पीकर के टेस्ट पॉइंट होते हैं उन पर हमने रेजिस्टेंस चेक किया, वहाँ पर प्रॉपर रेजिस्टेंस आ रहा है। स्पीकर का रेजिस्टेंस चेक किया, वो भी बिल्कुल ओके है। उसके बावजूद भी इसमें स्पीकर काम नहीं कर रहा, कोई भी लाइन इसकी ओपन नहीं है। तो हमारी लास्ट ट्राई इसको CPU को लेकर है। हमें डाउट भी CPU पर है। तो CPU निकालने के लिए आपको क्या करना है, कैसे करना है, आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। मैंने एक साइड का जो प्रोटेक्शन कवर था वो हटा करके, हीट है मेरा 400 डिग्री, और इधर जो EMMC साइड है इसके ऊपर मैंने सिक्का रख दिया ताकि ये हीट को ऑब्जर्व कर ले। आपको स्क्रैपर, ये वाइट पेस्टेड CPU है, स्क्रैपर आपको एकदम धीरे धीरे डालना है, और जैसे जैसे मतलब ये जगह छोड़े उस हिसाब से आपको CPU को निकाल लेना है। अब निकालने के बाद आप देख सकते हैं कि एक भी बॉल कहीं से भी कोई छूटी नहीं है। अगर कोई हर प्रिंट के बीच में से अगर कोई बॉल छूटती है तो इसका मतलब ये है वो NC है, तो आप बेफिक्र रहें, उसको निकालें। अगर कंटिन्यू 2, 4, 5 बॉल छूटती है तो इसका मतलब है कि आपने CPU उतारते टाइम जल्दबाजी की है या स्क्रैपर को ज़ोर से अंदर डाला है, जिसकी वजह से ये दिक्कत हुई है। हालांकि जो CPU उतारने का काम कर सकते हैं वो उसको ट्रैक को रिपेयर भी कर सकते हैं, तो ये कोई बड़ी बात नहीं होगी। मैं इसको आयरन की मदद से साफ़ कर रहा हूँ। मेरे आयरन का टेम्परेचर 400 डिग्री है। मैं बड़ी बड़ी जो बॉल है उनको सीधा आयरन से ले रहा हूँ, क्लीन कर लूँगा। उसके बाद डिसोल्डरिंग वायर से मैं इसको धीरे धीरे साफ़ कर लूँगा। अच्छी तरह से इसमें थोड़ा बहुत अगर आपको टाइम लगता है तो उसमें चिंता की कोई बात नहीं है। अगर आपके पास भरपूर टाइम हो तभी ऐसे काम करें, अन्यथा मोबाइल कस्टमर अगर ईयर स्पीकर रिपेयर करने के लिए देगा तो वो डेड कंडीशन में वापस कैसे भी नहीं लेगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि कोई भी काम करे जल्दबाजी में कदापि ना करे। क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स एक ऐसी चीज़ है कि इसमें अगर कोई गलती होती है तो उसमें रीटेक कुछ नहीं होता, या अगर होता भी है तो उसमें बहुत सारा समय और पैसा दोनों लग जाते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि एकदम आराम से करें। अभी मैंने CPU को PCB होल्डर पर अच्छी तरह से सेट कर लिया है। डिसोल्डरिंग वायर की मदद से मैं इसको एकदम क्लीन कर रहा हूँ। जो बॉल्स के ऊपर कार्बन टाइप आया हुआ रहता है, जिसे वो एकदम शाइनिंग में नहीं आती, तो उस पर अगर हम इसको रीबॉल करेंगे तो वो पेस्ट नहीं हो, बॉल नहीं बनेगी सही उसकी। तो आपको धीरे धीरे, मेरे पास ये जो ब्लेड है, जैसे मैं इसको एकदम धीरे धीरे कर रहा हूँ हल्के हाथ से। अगर हाथ ज़रा भी टाइट हुआ तो CPU पर स्क्रैच पड़ सकते हैं या कोई भी ट्रैक आपस में जुड़ सकते हैं। CPU क्लीन करते समय मेरा टेम्परेचर 300 डिग्री है, 250 से 300 के बीच में, तो आपको भी वही रखना है। मेरे पास SMD क्विक की है 861 DW। मैं उस SMD का टेम्परेचर आपको शो कर रहा हूँ। एकदम धीरे धीरे आराम से करना है। जल्दबाजी करोगे तो इसमें हमेशा तकलीफ आपको ही होगी। आयरन चलाते समय एक बात का विशेष ध्यान रखें, कभी भी जोर प्रेशर से आयरन कभी मत चलाएं, एकदम हल्के हाथ से। जो बॉल
शाइनिंग में होगी वो अपने आप ले लेगी, अगर नहीं होती है तो उस कंडीशन में आप पेस्ट डाल के दोबारा उसको उस पर घुमाएं, अपने आप ले लेगी वो, कोई दिक्कत नहीं। मेरे पास ये छोटा ब्लेड है, सर्जिकल ब्लेड बोलते हैं इसको। डॉक्टर ऑपरेशन में काम लेते हैं सजीव के, और हम लेते हैं निर्जीव के ऑपरेशन में काम। लाइन तो डॉक्टर और हमारी दोनों सेम ही है, वो सजीव के डॉक्टर होते हैं और हम निर्जीव के हैं, फ़र्क इतना ही है। तो आपको इस सीपीयू को अब रीबोल कर लेना है। अच्छी तरह से साफ़ करने के बाद अभी मैंने इसको एकदम क्लीन करके, जो यूनिवर्सल स्टेंसिल है मैं उसी से इसको रीबोल करूँगा। अच्छी तरह से मैंने इस पर सेट कर दिया। माइक्रोस्कोप की जो पकड़ने वाली 2 ब्लेड होती है वो उसके ऊपर मैंने रख दिया है। अब जो स्पेस बचेगा उसको मैं चिमटी की सहायता से कवर करके पीपीडी इसके ऊपर डालना है, और इसके अंदर जो भी सुराख है देखो मैंने चिमटी की मदद से स्टेंसिल को सीपीयू के ऊपर एकदम सेट कर दिया है। स्टेंसिल के नीचे जो आपको टिश्यू पेपर रख देना है। इससे क्या है कि ये हीट उस टाइम इनको बॉल बनाएंगे तो उस टाइम जो हीट होगी उसको ये ऑब्जर्व करेगा, तो ये बाद में स्टेंसिल इधर उधर से एक्स्ट्रा हीट होकर के ऊपर नहीं उठेगी और ना ही सीपीयू खराब होगा। अभी सीपीयू को हम अच्छी तरीके से, जो इसका डायरेक्शन है वो डायरेक्शन आपको हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखें, जब भी आप सीपीयू वगैरह पर काम करें तो उससे पहले उस पीसीबी की फ़ोटो ले लें, तो उसमें आपको डायरेक्शन का भी ध्यान रहेगा। और अगर आसपास से कोई कंपोनेंट अगर इधर उधर उड़ के जाएगा तो वो भी आपके माइंड में रहेगा, कैपेसिटर था या रेजिस्टेंस थी या क्या था, अगर था या ये स्पेस खाली था, वो सही रहता है हमेशा। मैं उम्मीद करता हूँ जिस सफाई से मैंने काम किया है उस सफाई से वो मैं इसको सीपीयू को लगाऊंगा तो फर्स्ट ट्राई में ये सेट ऑन होगा और
पास में जो एमएमसी है वो भी वाइट ग्लू से पेस्टेड है, तो उम्मीद करूँगा कि वो भी नहीं फूल करके अपनी जगह से नहीं हटेगी। ये पेस्ट है, आप शाइनिंग दे रहा है, आप सोच रहे होंगे ये ग्लू वो पीपीडी नहीं है, ये नॉर्मल पेस्ट है जो कि सही से लाइट का रिफ्लेक्शन होने के कारण ये ऐसा दिख रहा है जैसे इसमें सोल्डर पड़ा है। ऐसा कुछ नहीं है, एकदम क्लीन है मदरबोर्ड। आपको पहले आपने देखा भी है। सीपीयू को एकदम सही जगह पर अलाइन कर लेना है, एकदम थोड़ा टाइम लगे, जल्दबाजी कभी नहीं करना है, एकदम आराम से करना है। हमारे चैनल पर जो भी फ्रेंड्स वीडियो होते हैं वो एकदम ओरिजिनल होते हैं और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के हिसाब से बनाए हुए होते हैं, तो उसको आप किसी गलत एंगल से ना लें। और जो सक्सेस स्टोरी, ऐसा नहीं है कि जो अनसक्सेस होगा वही भी हम, या मान लो जो सक्सेस होता है वही हम पोस्ट करते हैं, ऐसा नहीं है। अनसक्सेसफुल भी होते हैं कई बार, तो उस कंडीशन में वो भी वीडियो अपलोड होता है, तो उसमें वो भी नहीं है कि भाई हमारा सेट को रिपेयर कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अब मान लो काफ़ी लोग मेरे से पूछते हैं कि आप हर मोबाइल रिपेयर कर सकते हैं क्या, तो मेरा उनको जवाब यही रहता है कि भाई हमारा काम है मेहनत करना, और जितना नॉलेज है हम उसके आधार पे मेहनत करते हैं। और ये बात आप किसी भी हॉस्पिटल के डॉक्टर से गारंटी में कहला सकते हैं कि भाई वो हर एक मरीज़ को जिंदा कर सकता है या हर एक मरीज़ का इलाज कर सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। जो सेट रिपेयरेबल होता है उसको हम रिपेयर कर सकते हैं। और जो चीज़ मान लो इसका डॉक्टरी लैंग्वेज में बोलें तो इसका मान लो कोई ऐसी चीज़ है जो जिसका इलाज ही पॉसिबल नहीं है, तो फिर उस कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं बताइए। तो आप एक अपने माइंड से, हर दिमाग से ये चीज़ निकाल दें कि भाई हर बंदा, कोई भी बंदा हर कोई सेट रिपेयर कर सकता है, ऐसा कुछ नहीं होता। सेट रिपेयर होते भी हैं, नहीं भी होते हैं। बाकी मोस्टली 100 में से अगर कोई सेट किसी टेक्नीशियन के द्वारा चेक नहीं किया गया है तो वो 95% 90% तक सेट रिपेयर हो जाते हैं। अगर कोई टेक्नीशियन उसको चेक करके या गलत सप्लाई वगैरह दे करके, क्योंकि अब लोग वीडियो देख करके शॉर्ट किलर वगैरह का यूज़ करते हैं, हमें देख करके हंसी आती है कि यार ये ऐसे कैसे करते हैं। एक दिन एक टेक्नीशियन मेरे पास आया, मेरे को बोला कि सीपीयू के आसपास एक कंपोनेंट था, वो शॉर्ट शो कर रहा था, तो मैंने उस पर शॉर्ट किलर से यूज़ किया। बाद में मैंने वो लाइन देखी तो वो लाइन थी 0.5 वोल्ट की, माइक्रोन की एमएमसी लगी हुई। माइक्रोन की एमएमसी का रेजिस्टेंस वैसे भी लो होता है एकदम, तो उसको वो शॉर्ट मान बैठा और शॉर्ट किलर से यूज़ करके वो सेट को ख़त्म कर दिया। सीपीयू को अच्छी तरह से मैंने बैठा करके आपके सामने सेट को ऑन कर दिया है, ये ऑन हो गया है, आप देख सकते हैं। बाकी इसको मैं आपको *0# लगा करके जो आपको चेक करवा दूंगा, उम्मीद है कि वो काम करने लगेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग शिव इलेक्ट्रॉनिक्स। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। ये देखिए इसको स्पीकर की आवाज़ है।